जा रही थी करमनाथ मंदिर महादेव के दर्शन करने के लिए। तो हाय, पहले देखो मैंने ठंडा ठंडा आइसक्रीम खाया, फिर मैंने महादेव के दर्शन करने के लिए करमनाथ मंदिर आ गए। और करमनाथ मंदिर का नज़ारा बहुत ही अच्छा था। फिर करमनाथ मंदिर में महादेव के दर्शन किए। महादेव के दर्शन पूरे होने के बाद मुझे पता चला कि यहाँ पर वीडियो लेना अलाउड नहीं था, पर तो भी मैंने 2-4 क्लिप ले ली है जो वीडियो में ऐड कर दी है। और फिर अगर मुझे जाना था नीचे, और नीचे यहाँ पर रात को जाने की परमिशन नहीं होती, सेफ्टी के लिए। फिर कोई बात नहीं, कभी सुबह आऊँगी और नीचे जाऊँगी, क्योंकि मुझे वहाँ जाना ही है। और फिर देखो, मंदिर का दर्शन ख़त्म होने के बाद मैं मेरे भाई को आइसक्रीम खाने लेकर आ गई। फिर मैंने सोचा चलो भाई तुम्हारे लिए पार्सल ही करवा लेती हूँ कुछ खाना। तो पार्सल करने के बाद घर पर आए, वैसे बाय बाय।